असल दिवा से आपको काफिल कर देती है फिर आप आसान आसान तन असान हो जाते हैं इसलिए मैं कह रहा था कि रूटीन के तौर पर इस्तेमाल ना किया करें उन बीमारियों में जिनमें इसकी इलामतें मिलती हैं उनमें आगाज में देंगे तो बहुत फायदा देगी आगाज की जो दवाएं हैं उनमें एक और दवा है जो इससे भी पहले काम आती है वो अगर शुरू में दे दी जाए तो उसकी कोई इलामतें नहीं है मगर वो हर बीमारी से कुछ ताल्लुक रखती है वो काफूर है काफूर का की जो होम्योपैथिक पोटेंसी है ये खसूसियत से इसलिए साथ रहने ज़रूरी है कि हैज़े का बेहतरीन इलाज है और बहुत से बीमार बहुत से जहरों का एंटीडोट है और अगर हल्की सी सर्दी का एहसास जो कमज़ोरी सी बन जाता है इंसान के अंदर और महसूस होता है कि ये सर्दी आम नहीं ये एक बीमारी बनने वाली है उस वक्त अगर आप काफूर खा लें होमोपैथिक प्री में तो अचानक जिसम को वो गर्म कर देगा और फिर वो बीमारी ढल जाएगी और मगर इसको बाकी इसकी बू से बाकी दवाओं को बचाना चाहिए क्योंकि अगर काफूर की बूँ हो तो दवाओं को खराब कर देता है